आपके गर्दन में कोई समस्या आती है? नहीं। पहले कैसा कैसा लगता था आपको गर्दन में? थोड़ा बहुत अकड़ाहटपन सा। अकड़ापन रहता था ना? हम्म। अब बिल्कुल अकड़ापन नहीं है, कुछ भी नहीं है ना? लंबा सांस लेना, छोड़ेंगे। ओके। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ओके। और लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। और इधर मोड़। ओके।